नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे ए का उच्चारण कब क्या करना चाहिए। बिकॉज दोस्तों एक एक कई साउंड होते हैं। जैसे कुछ शब्दों में ए का उच्चारण ए होता है, कुछ शब्दों में ए का उच्चारण ए होता है, कुछ शब्दों में ए का उच्चारण आ होता है, कुछ शब्दों में ए का उच्चारण ए आ होता है, और कुछ शब्दों में ए का उच्चारण अ होता है, और कुछ शब्दों में ए का उच्चारण आ होता है। जिसकी वजह से इंग्लिश पढ़ते समय बिगिनर अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं और ए का गलत उच्चारण करते हैं, जो ठीक नहीं है। सो दोस्तों, इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए एक एक रूल को समझना होगा, जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप एक एक कंप्लीट रूल को समझना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो पहले जानिए वावल ए पढ़ने के नियम। दोस्तों, दो कंसोनेंट के बीच ए हो तब ए का उच्चारण ए होता है। जैसे मैट, मैट शब्द में दो कंसोनेंट के बीच ए आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण ए हुआ है, इसलिए इसे मैट पढ़ा जाता है। इसी तरह से और एग्जांपल देखिए, फैन, मैड, फैट, कैप, रैम, डेड। तो दोस्तों, इन सभी शब्दों में दो कंसोनेंट के बीच ए आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण ए हुआ है। दोस्तों अब जानिए इसका दूसरा नियम। और दूसरा नियम है, दो कंसोनेंट के बीच ए हो और ए के बाद एक लेटर छोड़कर ई हो तब ए का उच्चारण ए होता है। जैसे रेट, रेट शब्द में दो कंसोनेंट के बीच ए आया है और ए के बाद एक लेटर छोड़कर ई आया है, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण ए होगा, इसलिए इसे रेट पढ़ा जाता है। इसी तरह के और एग्जांपल देखिए, जैसे मेड, शेड, रेस, केक, फेस, मेट। तो दोस्तों, इन सभी शब्दों में दो कंसोनेंट के बीच ए आया है और ए के बाद एक लेटर छोड़कर ई आया है, इसलिए यहाँ पर इन शब्दों में ए का उच्चारण ए हुआ है। दोस्तों, इसका अगला नियम है, छोटे शब्दों में ए के बाद आर या एस हो तब ए का उच्चारण आ होता है। जैसे स्टार, स्टार शब्द में ए के बाद आर आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण आ होगा, इसलिए इसे स्टार पढ़ा जाता है। मास्क, मास्क शब्द में ए के बाद एस आया है, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण आ होगा, इसलिए इसे मास्क पढ़ा जाता है। इसी तरह के और एग्जांपल देखिए, कार, डार्क, हार्म, आस्क, फास्ट, गिलास। तो दोस्तों, इन सभी शब्दों में ए के बाद आर आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण आ हुआ है, और इन शब्दों में ए के बाद एस आया है, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण आ हुआ है। दोस्तों, तो इसका अगला नियम है, शब्द के अंत में ए के बाद आर ई हो तब ए का उच्चारण ए आ होता है। जैसे केयर, केयर शब्द में ए के बाद आर ई आया है, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण ए आ हुआ है, इसलिए इसे केयर पढ़ा जाता है। इसी तरह से हेयर, पेयर, मेयर, फेयर, स्केयर, शेयर, इन सभी शब्दों में ए के बाद आर ई आया है, इसलिए ए का उच्चारण ए आ हुआ है। दोस्तों, अब जानिए चौथा नियम। और चौथा नियम है, एक से ज़्यादा शब्दखंड वाले शब्दों के अंत में ए एन, ए एल, ए आर, ए एन टी, ए एन सी ई आए तो ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ होता है। जैसे टर्बन, टर्बन शब्द के अंत में ए एन आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण आ हुआ है, इसलिए इसे टर्बन पढ़ा जाता है। नॉर्मल, नॉर्मल शब्द के अंत में ए एल आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण आ हुआ है, इसलिए इसे नॉर्मल पढ़ा जाता है। बेगर, बेगर शब्द के अंत में ए आर आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ हुआ है, इसलिए इसे वेगर पढ़ा जाता है।
इसी तरह से सर्वेंट, सर्वेंट शब्द में ANT आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ हुआ, इसलिए इसे सर्वेंट पढ़ा जाता है। टॉलरेंस, टॉलरेंस शब्द के अंत में ANCE आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ हुआ है, इसलिए इसे टॉलरेंस पढ़ा जाता है। दोस्तों अब जानिए अगला नियम, और अगला नियम में एक सिलेबल वाले शब्द में ए के बाद डबल एल या एल आए तब ए का उच्चारण अ होता है। जैसे कॉल, कॉल शब्द में ए के बाद डबल एल आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण अ हुआ है, इसलिए इसे कॉल पढ़ा जाता है। इसी तरह से ऑलवेज, ऑलवेज शब्द में ए के बाद एल आया है और यहाँ पर ए का उच्चारण अ होगा, इसलिए इसे ऑलवेज पढ़ा जाता है। और अधिक समझने के लिए और एग्जाम्पल देखिए, जैसे वॉल, फॉल, ऑल्सो, टॉल, मॉल, ऑल्टर। इन सभी शब्दों में ए के बाद डबल एल या सिंगल एल आया है, इसलिए यहाँ पर ए का उच्चारण अ हुआ है। दोस्तों ए से शुरू होने वाले शब्दों में ज़्यादातर ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ होता है। जैसे अफेक्शन, अग्री, अपियर, अगो। ये शब्द ए से शुरू हुए हैं और इन सभी शब्दों में ए का उच्चारण शॉर्ट साउंड आ हुआ है।